ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਜੀ ਸਾਰੇ ਤੇ ਲਓ ਜੀ ਆ ਗਏ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਿਊ ਵਲੌਗ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਟਰੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਲੋਡ ਲੋਡਿੰਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੇਖੋ ਰੈਂਪ ਤੇ ਲੱਗਾ ਆ ਤੇ ਰੀਫਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਟਾਰਟ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਲੋਡ ਹੈ ਮਾਈਨਸ 20 ਦਾ ਤੇ ਵਧੀਆ ਕੰਪਨੀ ਆ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਹਾਂ ਫਿਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ ਵਾ ਇੱਥੇ ਬਈਏ ਤੇ ਆਹ ਆਪਣਾ ਟਰੱਕ ਆ ਤੇ ਸੂਰਜ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਟਰੱਕ ਦੇ ਪਰਲੇ ਬੰਨੇ ਸ਼ਾਮਾਂ ਦੇ ਵੱਜ ਗਏ ਆ 5 ਤੇ ਟਰੱਕ ਬਣਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਲੋਡ ਹੋਣੇ ਆ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਹੋਇਆ ਆਉਂਦਿਆਂ ਲੋਡ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਤੇ ਲੋਡ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਓਮਾਨ ਦਾ ਓਮਾਨ ਜਾਵਾਂਗੇ ਯਾਰ ਫਿਰ ਪਿਛਲਾ ਵਲੌਗ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਓਮਾਨ ਦਾ ਸੀ ਆਹ ਵੀ ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਪ ਲਾਇਆ ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਤੀਜਾ ਟ੍ਰਿਪ ਆ ਫਿਰ ਓਮਾਨ ਦਾ ਲਗਾਤਾਰ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਆ ਉਹ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਟਰੱਕ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਟ੍ਰਿਪ ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਟਰੱਕ 'ਤੇ ਲਾਇਆ ਅਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਟਰੱਕ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਟਰੱਕ ਫਿਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲੱਚ ਪਲੇਟ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਣੇ ਕੱਲ੍ਹ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਲਾਇਆ ਮਕੈਨਿਕ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਖੋਲ੍ਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਦਿੱਤਾ ਗੇਅਰ ਗੂਰ ਕਲੱਚ ਪਲੇਟ ਹੁਣ ਔਡਰ ਕੀਤੀ ਆ ਉਹ ਆਉਂਦੀ ਆ 2-4 ਦਿਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡਾ ਕੰਮ 2-4 ਦਿਨ ਲਾ ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਲਾਇਆ ਟ੍ਰਿਪ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰਿਪ ਆ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ 2-3 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਟਰਾਲਿਆਂ ਲੰਬਿਆਂ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਕਰ ਪੈਂਦਾ ਉੱਦਾਂ ਕਿ 2-3 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗ ਗਈ ਮਤਲਬ 2 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਈ ਜਿਹੜਾ ਪਰ 3 ਦਿਨ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਪੇਪਰ ਪੂਪਰ ਬਣਾਉਣ 'ਤੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਕੁਝ ਫਿਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 1-2 ਘੰਟੇ 'ਚ ਬਾਰਡਰ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਅਤੇ ਆਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਲੋਡ ਆਪਣਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਚਿਕਨ ਚਿਕਨ ਲੋਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਲੋਡ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲਾਂਗੇ ਅਤੇ ਸਵੇਰੇ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਬਾਰਡਰ ਸਾਰਾ ਹੋਣਾ ਵਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 250 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੇਪਰ ਨਹੀਂ ਰੈਡੀ ਹੁੰਦੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਹੀ ਆ ਹੋ ਜਾਣ ਬਾਕੀ ਪੁੱਛ ਲਾਂਗੇ ਮਖਲਸ ਹੁੰਦਾ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੈਡੀ ਕਰ ਲੂਗਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਸਵੇਰੇ ਰੈਡੀ ਕਰਾ ਹੋਣਗੇ ਪੇਪਰ ਸਵੇਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਮਤਲਬ ਤੜਕੇ ਜੇ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਹੀ ਲੰਘਣੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਿਕਲਣਾ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਉਹ ਟ੍ਰੇਨ ਕਹਿੰਦੇ ਟ੍ਰੇਨ ਚੱਲ ਪਈ ਆ ਆਹ ਟ੍ਰੇਨ ਚੱਲ ਪਈ ਜੇ ਇਹ ਇਹਨੇ ਟਰੱਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਢਾਉਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆਹ ਟ੍ਰੇਨ ਨੇ ਆਹ ਆਉਂਦੀ ਜੇ ਸਿੱਧੀ ਜਾਣੀ ਇਹਨੇ ਪੋਰਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਉਧਰੋਂ ਦੁਬਈ ਪੋਰਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਟਰੱਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਘੱਟ ਜਾਣਾ ਇਹ ਚੱਲਣ ਨਾਲ ਹੁਣ ਹੀ ਚੱਲੀ ਆ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅਜੇ ਦਾ ਦੇਖੋ ਬਾਈ ਘੱਟਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਘੱਟਦਾ ਕੀ ਬਣਦਾ ਏ ਪਰ ਇਹਨੇ ਕੰਟੇਨਰ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਲੱਦਿਆ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਟੇਨਰ ਲੱਦਿਆ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕਾਫੀ ਮਤਲਬ ਲੰਮੀ ਟ੍ਰੇਨ ਆ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਟ੍ਰੇਨ ਨਹੀਂ ਆ ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਕੰਮ ਇੱਕ ਢਵਾਉਂਦੀ ਆ ਜਾਂ ਕੀ ਕਰਦੀ ਆ ਪਰ ਟ੍ਰੇਨ ਤਾਂ ਚੱਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਵੀ ਇੰਜਣ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇੰਜਣ ਚਲੋ ਆਪਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਟਰੱਕ ਲੋਡ ਅਤੇ ਪਰਦੇ ਕਰੀਏ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਰਦੇ ਲਾਏ ਧੁੱਪ ਜੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ ਇੱਧਰੋਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲ ਪਰਦੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਲਓ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਅਤੇ ਟਰੱਕ ਆਪਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਲੋਡ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨਿਕਲਣਾ ਇੱਥੋਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਲੋਡ ਹੋਇਆ ਵਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਏ ਨੂੰ ਅਜੇ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੀ ਪਾਉਣਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਟਰੱਕ ਆਪਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਲੋਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਅਤੇ ਚਲੋ ਫਿਰ ਨਿਕਲਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਅਤੇ ਹਾਂਜੀ ਬਾਈ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਪੰਪ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਹੋਟਲ ਇੱਥੋਂ ਖਾਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਰੋਟੀ ਆਹ ਪੰਪ ਆ ਐਡਨੋਕ ਦਾ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ ਪੰਪ ਆ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉੱਧਰੋਂ ਸਾਊਦੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਲੋਡ ਨਿਕਲ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲੀਦਾ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਧਰੋਂ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਆਈਦਾ ਇਹ ਆਮੋ ਸਾਹਮਣੇ 2 ਪੰਪ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵਧੀਆ ਹੋਟਲ ਹੁਟਲ ਰੋਟੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਆ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਖਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇੱਧਰੋਂ ਮੈਂ ਆਬੂ ਧਾਬੀਓਂ ਲੋਡ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਹੁਣ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਦੁਬਈ ਵੱਲੋਂ ਇੱਧਰ ਦੁਬਈ ਵਾਲਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ ਓਮਾਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਆ ਬਾਰਡਰ ਅਤੇ ਇਹ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਵਾਲਾ ਰੋਡ ਆ ਇੱਥੇ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਤੋਂ ਦੁਬਈ ਰੋਡ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਮਤਲਬ ਲੋਡ ਕਰਨ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆ ਨਾ ਮਤਲਬ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੋਣਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 50 ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਣਾ ਇੰਨਾ ਕਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਲੋਡ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਲਾਊਂਗਾ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਟ੍ਰਿਪ ਦੀ ਆ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਰੋਟੀ ਮਿਲਦੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਰ ਉਹ ਟਾਈਮ 6 ਵਜੇ ਮਿਲਦੀ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਰੋਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਂ ਮਤਲਬ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਪੂਰੀ ਟਿਪ ਟੋਪ ਵਧੀਆ ਰੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਇੱਕ ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਲਾ ਦੂੰਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਵਧੀਆ ਰੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਉੱਥੇ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਨੋਰਮਲ ਜਿਹਾ ਹੀ ਖਾਧਾ ਸੀ ਵੈਸੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਕੁਝ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਪਰ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਚਲੋ ਨੋਰਮਲ ਜਿਹਾ ਖਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਆਹ ਚੱਕਰ ਆ ਅਤੇ ਪਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਹੋਟਲ ਤੋਂ ਹੀ ਖਾਵਾਂਗੇ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਨਿਕਲਾਂਗੇ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਜਾਣਾ ਮੈਂ
पैसे जो लैके आने जो पैसे लगने ना बार्डर बुर्डर के वो मैं लैके नहीं आया क्योंकि इधरों जाते हैं फिर कंपनी वाली थानी लंघना मतलब थोड़ा जहा जिदा तो जाना भी आप रात में कल पेपर बनने देखते हैं मजे मजे चलेंगे जो होर कोई रल गया बंदा नाल फिर कट्ठे कट्ठे चल जाएंगे क्योंकि लोड तो होर भी है पर पता नहीं हम जाना किसी ने कि नहीं जाना कई ने कट्टने होंगे लोड करके तो इस करके मैं क्या चलो हौली हौली चलते हैं पहले रोटी खाइए चाह चु पीए करी फिर चलेंगे अगे आ गल बाद चे आ ट्रक है तो सेम जी है पर थोड़ा जहा जिदा ये जहा समान समून उदा का हिसाब किताब जहा तो चलो कोई ना इन बंद कर दी हूँ आप जी हाँ जी भाई कंपनियां ने बड़िया देखिया अं सारे गल्फ जी सऊदी कुवैत कतर सारे पासे पर जी आ कंपनियां ना इदा की कंपनी कोई नहीं हैगी कि भी यह दुबई की कंपनी है सादिया चिकन लोड हों इतों तो सादिया कंपनी है ये रोटी अरे आ भाई हाँ रोटी खान दिया वा तो मैं तो कॉफ़ी पीने उधर वह भी खान दिया परले बने स्टाल जहा लगा तो वधिया गलबात रोटी ये थोड़ा ही कुछ पा के लिया होर भी बहुत कुछ खाने वधिया टॉप क्लास रोटी तो ड्राइवर भी कहते भी इतने बह के खाओ नज़ारे लो तो इदा दिन कंपनियां चाहिए सारिया पूरी गलबात आटे बंदे तो खुश ही बड़े हुए आडा बई जो पठान बई ये तो बहुत खुश हो दबा के खान दिया योजा काम चाहिए टॉप क्लास एक नंबर कंपनी है टॉप क्लास हाँ जी भाई गुड मॉर्निंग हो गई जी मॉर्निंग हो गई अगली तो आप खड़े हाँ आ देखो पिछे पहाड़ भूड़ जे है इतने तो आप जाए माण वाले बार्डर वालू तो राती तो पेपर पूपर रेडी नहीं रात मैं इतने आ के सौ गया तो हूँ सवेर के बज गए अठ हूँ उठे आप हूँ चलेंगे बॉडर वालू अज दिन दिन आप बॉडर क्लीयर करना बॉडर इतों है कोई मेरे साहब 39-40 किलोमीटर ही होना थोड़ी दूरी है आ देखो पहाड़ी एरिया पूरा तो जोड़ा मान का एरिया वा ना भी सारा पहाड़ी एरिया ही है ये तो वैसे दुबई का एरिया ही है जे पाता तो हूँ आप जाना वा बॉडर वालों तो ट्रक आप करता स्टार्ट ओके रिपोर्ट आ चाह चु पीने वास्ते कुछ नहीं है ये तो हम होटल तो पीवे जाके इतने तो अपना चाह वास्ते कोई जुगाड़ नहीं है अपने को इतने इतने कला पानी है अपने को बस पानी पी के अगे चलते अगे होटल तो चाह पीवे अगे होटल भी मैं लगता बॉडर के अंदर ही आ बहर भी हैगा बहर रोकन नहीं देंगे एक ट्रक फाइन बहुत आता जे रोड के नाल रोकते हैं पार्किंग भी हैगी मतलब पार्किंग नहीं उदा जगह हैगी कच्ची जी जगह हैगी पर रोकन नहीं देंगे उसे जे रोक दी है तो फाइन दे देंगे कुछ नहीं कर सकते वीर जी ये तो पार्किंग है पक्की तो आ गल पता वधिया नज़ारा उदा सूरज देखो तो पहाड़ा दे एरिया पर पहाड़ा दे एरिया वधिया तो है पर साडे ट्रक ने जोड़े माड़े आ जो ट्रक है ना माण वाले ये बहुत माड़े आ ये बेचारे चढ़ते नहीं चढ़ाइया एक लोड अपने को है वा होना कोई 22 टन होना तो यह चढ़ाइया बड़िया औखिया चढ़ते अगे तो बहुत चढ़ाइया होनी तगड़िया तगड़िया चढ़ाइया होनी मतलब इन्होंने तीजे चौ चौथे गेयर च आ गया पिछली यार मेरे वाला ये भी वेखो ये भी वो सेम ही भरा ही वह वेखो किनवे गेयर च आता वा तो चलते हूँ हौली हौली निकलिए इतों देखो बई पहाड़ ही पहाड़ घेरे घेरे आ हूँ आप डाउन उतरने पहला जो तान चढ़ाई चढ़ना है वो बहुत औखा है तो हूँ जोड़ा ट्रक अपना ना वो ज्यादा स्पीड च हो रहा है लिखे ना तो पहाड़ बहुत ज्यादा आ काम पूरा फुल औखा हूँ ना ब्रेक ब्रूक मार के स्टॉपर स्टूपर ला दिए जे मैं लगता स्टॉपर तो चलते भी नहीं है ये बस टाइम पास ही आम तुरे जाना आप हौली हौली तो अगे ना आ देखो एक चीज़ बनाई इन्होंने पहाड़ियों के इतें बनाई है होर भी जगह तो पहाड़ है कई जगह तो सऊदी वाल है इधर तो कदे हल नहीं तो आ चीज़ बनाई इन्होंने कि जो तुहाडा ट्रक जिदा कोई भी चीज़ आ ट्रक कार जां कोई भी ओवर स्पीड हुंदा वा तो तुसीं इधर इन्हूं चढ़ा के रोक सकते
रंबल जिदा ना बजरी जी रंबल जी पाई है तो मिट्टी जी जोड़ा ट्रक चढ़ूगा तो स्लो हो जूगा। हाँ देखो कि उच्ची बनाई ना पर वधिया चीज बनाई है पर वैसे ज्यादातर होंदा नहीं इदा कोई आ कि इदा होगा कि ट्रक ज्यादा ओवर स्पीड हो जूगा या यूज करना पेगा ज्यादातर मैं नहीं लगता पर इधर जब चाला नचूला आदि वा शायद उन्हों का कुछ मतलब हो जाता वे इदा का पर मैं सोचता नहीं कि इदा का होंगे होगा क्योंकि ड्राइवर को पहला पता ही होंगे वो कंट्रोल च ही लिया वा पिछों ही ट्रक मतलब जी कोई ज्यादा वेट हों पिछों ही मतलब हौली पूरा बिल्कुल हौली हौली करके लावे तो सही लाते जाता आवे कोई इतने बनया ना एक रैंप जहाँ आना स्पीड हो जाए ला लो तुम कंट्रोल तो बहर हो जाए तो ये इधर वाड़ दो ट्रक तो रुक जूगा आ गलबात जी आप बहुत उच्चा कि उच्चा बनाया तो चलते हम आप हौली हौली पहाड़ा के नज़ारे लेंगे पहाड़ ही पहाड़ तो चलो ओके फिर हाँ जी भाई बार्डर से खड़े आप पंगा पै गया सवेर के खड़े हैं पाँच बज गए तो हले तक अगले पास बार्डर के पेपर बन गए फिर जाना इतों आ गया दुबई वाला बार्डर तो सवेर के मतलब 12 10 बजे तक आ गया मैं इतने तो हले हूँ वो दस नहीं दिया अगला जोड़ा अपना क्लीयरिंग एजेंट है वह दसूगा ना पेपर रेडी है फिर जाना शामा के 5 बज गए तो अज होने चाहिए क्लीयर जो ना हो फिर भी औखा क्योंकि अगे आप रात रात निकलना हूँ आ होर आ गए दो जने साड़ी कंपनी ने एक आई तो निकल आए आप बॉर्डर तो बहर टाइम जरा देखो कि हो गया वा 1 बज गया 1:30 बज गया तो 1:30 बज गया जी तो हले आप पिया वा 60 किलोमीटर होर पिया जी जिते अपनी लोकेशन खाली करने वाली तो जा रहे आप माण वैसे दिने वेखण वाला माण है वधिया वैसे एरिया वधिया मतलब जिदा ना पंजाब पिंडां वाला एरिया है घर घुर जे ना जिहड़े पिंडां वर्गे ही इत्थे ते पर अहीं माण रात रात ही वेखीदा वा हुण जे तां बॉर्डर तों निकले आपां जे दिने भी निकले वैसे शामा हो गईआं रात ही हो गई सानूं बॉर्डर तों निकलदे निकलदे भी पर जे दिने भी निकलदे फिर भी आपां अगे रात नहीं आउणा है ते हुण भी आपां चल जाणा ना रात नूं लोकेशन ते जिथे खाली होणी आ उत्थे अपनी खाली कल हो जाती है टाइम ना ही 10-12 बजे ताई 10-11-12 बजे ताई हो जाती खाली खाली हो जाना ट्रक अपना तो पर यह है कि आप उतों तुरना नहीं उतों तुरना फिर शामा जो नेरा हो गया ना माड़ा जहा जिदा 6 बजे उदों ही तुरना तो आ चक्कर आ तो हूँ 1:30 बज गया तो 1 घंटा घर लग जाना 2:30 बज ही जाने आगे जी गल मेन तो चलो पहुँचते हैं की करना फिर और हाँ जी भाई गुड मॉर्निंग हो गई जी गुड मॉर्निंग रात 3 बजे सुते आ गए थे तो सवेरे हम 7:30 ना ठा लिया गए थे उठो जी आओ जी रंपे आते लाओ जी आ रैंप से लाता आप लाया नहीं वैसे अजे अगे लाया ये थोड़ा जहा अगे करके खिला रहा है हूँ आवगे डोर खोलन गए फिर आप ला लेंगे रैंप से फिर करे खाली आ गलबात पहुँच गए 3 बजे राती तो नींद नूंद आँदी आँदी ज आया फिर जल्दी जल्दी नींद आ गई नाल दे भी आ गए ये है सूरी मिश्री इन्हें नहीं मैं पता ये अरबी है इन्हों सूरी हो मिश्री हो गए 3 जने ये आ चौथा है आप 4 जने Thank you.
लो जी भाई नाश्ता रेडी है अपना सवेरे सवेरे पूड़ियाँ होटल दे आ गए वा पूड़ियाँ खान इतने मिलदियाँ पूड़ियाँ दे आ गए चने चने पूड़ियाँ खावे तो फिर ट्रक अपना हो गया खाली खेती करता खाली है ना हम पेपर नहीं मिलने पेपर टाइम लगना तो निकलना भी अपना रात नहीं है मतलब कि 5-6 बजे निकलना इतों ट्रक खाली करके बाहर ही खड़े इधर कंपनी इधर खाली किया बाहर कच्चा जहा इत खट गए आ गए अभी खड़े नाल दे भी जावे कट्ठे ही हम वेने इतों तुरदे 5 बजे तुरा तो फिर जाते जाते इतने एक आवले एरिए कहते हैं कि नहीं मतलब ज्यादा फाइन फूइन होंगे फाइन के डर तो ही खलोते हैं कि उदा अं की खिलौना है उदा तो निकल जाना है क्योंकि ट्रक अपने खाली हो 12 बजे तो मतलब पेपर पुपर मिल गए खाली हो गए है तो हूँ उदों के वेट करने कि थोड़ा जहा नेरा हो फिर निकलीए इतों नहा लिया नज़र तो नहा हूँ फ्रैश हो गया काम चाह चू पी के तो तुर पाँगे एक बारी फिर अगे चलोंगे बॉडर से ट्रक तो हो गए ही खाली तो हूँ होर की दसीए तू बस हवा ठंडी ठंडी वग रही है शीशे खुले है तो वैसे ये है कि ओमान दे विच ये है कि रंबल नहीं हैगी मतलब जिदा दुबई वाला तो सऊदी वाला ना उधर मौसम ठंडा भी हो ना तां भी शीशे खोलन जी नहीं करता क्योंकि उधर जड़ी ना रंबल बली है इधर रंबल नहीं हैगी इधर जिदा ना पत्थर वाला एरिए सारा पहाड़ पहूड़ जी सारा पत्थर वाला एरिया ही है तो वह करके रंबल रुंबल है नहीं गई इधर तो करके शीशे खोल के पैरो कोई चक्कर नहीं हवा ठंडी वगदी है तो सैट है काम बिल्कुल पूरा ओके रिपोर्ट है तो आ देखो बाहर ना रोड बगन दिया ना जरा इधर रुख रख भी लाए ना रोड आते वधिया मतलब कि सैट है काम पूरा हरिया हरिया काम थोड़ा जहा तो आ गल बात जी तो होर तो कोई गलबात नहीं है आ देखो सामने ट्राला ये कि लम्मा लगन दिया दूरों वेख के आए ना उन्होंने कि हाँ भी काका आ जा तेन फाइन दे करके फिर ना आप रात मैनू ना शुरते ने रोक लिया तो उन्हें देता फाइन हम पता नहीं आता कि नहीं आता मैं ओवरटेक कर लिया तो वह बंदा ही नाल एक राह नहीं पता किधर नूं जाना वा तो मैनू कहिंदा कि चल मैं तेरे मतलब पिछे पिछे आना उन्हें साइड नूं कीता थोड़ा जिहा ट्रक तो मैनू कहिंदा कि तू लंघ जा अगे तो मैं अगे लंघन लगा तो उधरों शुरते ने देख लिया वह कहिंदा आ जा आंदा कद तों ओवरटेक मारने आ मैं कहा बई उन्हूं मतलब अरबी जी समझाया कि वह नवा बंदा वा उन्हूं नहीं पता वह कहिंदा ना आंदा ओवरटेक नहीं मारना बस गल खत्म देता फाइन हुण देखो आउंदा कि नहीं आ जांदा हुंदा वा पर छेती नहीं आता कई आ जाते कई नहीं भी आते एक मैंने पहला आया ही वह नहीं आया एक बाद चो आया मैं लगता वह आ गया 100 का तो यह हम पता नहीं ओवरटेक का किन्ने का वा तो जे आऊगा तो 6 महीने मतलब 3-4 महीने बाद आता एड्डी छेती नहीं आता मान वाले फाइन है जोड़े वो दुबई वाले लाइसेंस से शो करते थोड़े टाइम बाद ही शो करते तो आ गलबात तो हूँ रेस्टा चल रही ने बहुत रेस्टा हो गई ने सवेर दियाँ रेस्टा ही कर लें आप हूँ बस हूँ इतों तुरे तो सीधा आप रुकना जाके मैं लगता जब्बल अली कंपनी जी रात सारी फिर लगनी इधरों जाते भी हूँ तो चलो कोई ना हूँ होर रेस्टा करिए थोड़ा घंटा का फिर निकलेंगे उ एक चीज़ होर मैं ना आ देखो कि मैं लै ही माइक आ माइक आ होलीलैंड होलीलैंड कंपनी है तो माइक मैं ले लिया पर ना की कहते होंगे इन्हों का काम बड़ा इन्हों तारजी ला के तो फिर आ कैमरे ना जोड़ने पैने या जा फोन ना जोड़ने तो फिर जुड़ने आ देखो आ माइक माइक तो बहुत वधिया वा पैसे मैं वाहवा खर्चते 1000 रुपये दराम खर्चता इन्हों तो पर मैं यूज नहीं करता वाहवा दिन हो गए लिया मैं लगता 10-15 दिन हो ही गए बाद बनाते हैं 1-2 ब्लॉग पर मैं इन्हों यूज नहीं किया यूज ता नहीं किया कि इन्हों का कौन इन्ना टाइम इन खोल खाल के सैट करे फिर माइक च बोले ते बाकी मैं हुणे तुहानू माइक च बोल के वह खाना भला दस्सो किदां लगदा ते यह है जी माइक आवाज़ सुनती वधिया आउंदी वधिया आवाज़ ये माइकां दी आवाज़ ते है ते वधिया क्वालिटी वधिया बिल्कुल ते तुसीं वेख लिओ कि आवाज़ पहलां नालों फर्क पिया कि नहीं पिया इहनूं इत्थे गला लईदा वा ते फिर आपां बोली जाईदा ते वधिया आवाज़ आउंदी है ते कोई नहीं करांगे इहनां दा यूज़ भी हौली हौली आउण वाले समें दे विच जरूर यूज़ होऊगा इहदा ते देखो कदों तक यूज़ करते हैं मैनू ये ना मतलब मैं तो मतलब इन्ना ज़्यादा खलारा जहा नहीं पाना हूँ मैं सीधा कैमरा चक्के वीडियो बना वाल वूल वेखो मेरे की बने मैं इन्ना नहीं हूँ मैं बस व्लॉग बना हूँ बस आप और नहीं इन्ना टाइम हूँ इनू पता कौन पहला फिट करे सारा कुछ नाल लावे तो फिर व्लॉग बनावे तो करके मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता
पर कोई ना आने वाले समय च इहदा भी यूज होगा, इहदे भी पैसे पूरे किए जाएंगे हॉली लैंड के। तो आवाज़ दस्यो तुसीं किद्दां दी लगी, तुहानूं वधिया लगी? इहदे नाल फिर आपां हुण ब्लॉग बनाया करांगे। तो टाइम वज गए जी 5, शामां दे 5 वज गए आ, ते आपां पाते ओमान तो चले दुबई वल। चलते हैं वैसे तो टाइम अजे ठीक आ, आप जोड़े बंदे पक्के इधर चलते हैं उन्होंने पूछ लिया, कहते कि कोई चक्कर नहीं है तुरपो 5 बजे, तो आप तुरपे हैं 5 बजे। बाकी रब राखा, जे कोई चक्कर पैना हो पै भी सकता, नहीं पैना हो नहीं पैना, बस आ गलबात आ। चलते हैं आप सीधा बॉर्डर वाल, बॉर्डर है इतों कोई 250-350 इतने का किलोमीटर बॉर्डर पर, 100 जे तुम ला स्पीड से रुकूगा ने कहना तू स्पीड ज्यादा मारते है सुनिया वा, पर मैनू कभी रुकिया नहीं स्पीड तो। पर यह है कि स्पीड बजती नहीं, ओवरटेक तो है नहीं, इतने ओवरटेक कर नहीं सकते, तो स्पीड कितों मारनी आप, ओवरटेक आपू है ओवरटेक नहीं कर सकते ट्रक ने, तो आ चक्कर जी। तो बाकी चलो चलते हैं, आ मान का नज़ारा, तो मैं ला दिना टाइम लैप्स, तुम देखो टाइम लैप्स मान की रोड की, तो मिलते हैं आप सीधा बॉर्डर क्रॉस करके।